दोस्तों, बदलते मौसम की वजह से अक्सर हमने देखा है कि लोग सर्दी ज़ुकाम की चपेट में आ जाते हैं। आमतौर पर इसे कॉमन कोल्ड कहा जाता है। आपको बता दें कि ज़ुकाम एक प्रकार का इन्फेक्शन होता है जो आमतौर पर ठंड के मौसम में अपना असर दिखाता है। ज़ुकाम के मुख्य लक्षण सिर दर्द, नाक बहना, खांसी, बुखार, आँखों में जलन, गले में खराश या गला बैठना आदि है। कभी कभी ज़ुकाम की इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा होती है कि इसका उपचार करना बेहद ही ज़रूरी हो जाता है। कई बार ये इन्फेक्शन निमोनिया और वाइक्रोटिस में भी बदल जाता है। आज हम आपको सर्दी ज़ुकाम को काबू करने के कुछ घरेलू उपाय बताएंगे जिनसे आप आसानी से ज़ुकाम को मात दे सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारे आने वाली नई नई रोचक वीडियोज़ आपको मिलती रहें। सर्दी जुकाम दूर करने के घरेलू उपाय। लहसुन का इस्तेमाल। ये बात जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि लहसुन में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं जो जुकाम से निजात दिलाने में बेहद मददगार होते हैं। लहसुन आपके इम्यूनिटी सिस्टम को भी अच्छा करता है और इससे रेस्पिरेटरी पैसेज भी खुलता है जिसकी वजह से शरीर में मौजूद टॉक्सिन्स भी बाहर निकलना शुरू कर देते हैं। एक छिले हुए लहसुन को लौंग डालकर पीस लें और इस पिसे हुए मिश्रण को एक चम्मच नींबू और एक चम्मच शहद के साथ लाल मिर्च मिलाकर रोज़ाना सेवन करें। आपका जुकाम ठीक हो जाएगा। लहसुन की 4-5 कलियां एक कप में गर्म पानी में डालें और इसके बाद इसमें एक चम्मच शहद मिला लें। आप ये पाएंगे कि इसका इस्तेमाल करने से आपका जुकाम ठीक हो रहा है। लहसुन को आप भूनकर भी खा सकते हैं या फिर खाने में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाज़ार में लहसुन का तेल भी उपलब्ध है जिसे खाने में कुछ बूंद डालकर इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ये जुकाम में भी काफ़ी लाभदायक है। अदरक का इस्तेमाल। सर्दी जुकाम में अदरक काफ़ी मददगार होता है क्योंकि इसमें एंटीवायरल, कफ निस्तारण, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आप जुकाम को मात दे सकते हैं। मसाला चाय। मसाला चाय भी जुकाम में काफ़ी लाभदायक है। इस चाय को बनाने के लिए आपको पहले इसका एक मसाला बनाना होगा। ये मसाला 1 कप धनिया, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ और 1/4 चम्मच मेथी के बीजों को मिलाकर भूनने के बाद पीसकर बनता है। इस चाय का सेवन करने से जुकाम में काफ़ी आराम मिलता है। शहद। शहद गले की खराश को कम करता है और जुकाम को भी कम करने में ये काफ़ी लाभदायक है। इसका अधिक मात्रा में इस्तेमाल भी करना हानिकारक हो सकता है, इसलिए इसको लिमिटेड मात्रा में ही इस्तेमाल करें। इससे आपके जुकाम के बैक्टीरिया, वायरस ख़त्म हो जाएंगे। दालचीनी। दालचीनी का इस्तेमाल कॉमन कोल्ड में काफ़ी लाभदायक है। ये आपके गले की खराश और गले में होने वाले दर्द को दूर करता है। मैंने आपको सर्दी जुकाम से बचने के जो तरीके बताए हैं ये बहुत ही लाभदायक हैं, लेकिन आप फिर भी अपने चिकित्सक की सलाह से ही इसका इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? हमें उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।